बस इंडियन स्पोर्ट यार बहुत ही प्यारी गा रही है। अस्सलाम वालेकुम, हेलो नमस्ते, सत श्री अकाल। उम्मीद है इंडिया, बांग्लादेश और नेपाल के दोस्त ठीक होंगे। तो आज मैं जिस वीडियो पर रिएक्ट करने जा रहा हूँ यार, वो मेरे सब्सक्राइबर की डिमांड थी कि इस वीडियो पर रिएक्ट करो। तो वीडियो का टाइटल है टाटा रेसमो एंड इलेक्ट्रिक रेसमो ईवी ऑटो एक्सपो 2018 पावर ड्रिफ्ट। ये उनके चैनल का नाम है, तो उनके चैनल को आपने सब्सक्राइब कर देना है। यार नीचे उनके वीडियो का लिंक होगा, तो आपने ओपन करना है, उनके चैनल को देखना है और साथ उनके चैनल को सब्सक्राइब कर देना है। यार नीचे डिस्क्रिप्शन में मेरे इंस्टाग्राम का लिंक है, मेरे फेसबुक पेज का, वहाँ फोटोग्राफी भी होती है और साथ आप मुझे मेरे से बात भी कर सकते हो और बता सकते हो कि आपके रिएक्शन कैसे हैं, इम्प्रूवमेंट की ज़रूरत है कि नहीं। मतलब आप कोई भी सजेशन दे सकते हो, रिकमेंड कर सकते हो वीडियोस और लेटेस्ट अपडेट भी दे सकते हो कि इस बारे में ये इंडिया में हो रहा है, इस बारे में रिएक्शन दो और इस पर कुछ कमेंट वगैरह कर दो, काफ़ी हेल्पफुल होगा। यार आपका चैनल है, ठीक है, ये तो मेरा चैनल है नहीं भाई, आपका, आपने जो बताना है वही मैंने करना है, ठीक है। तो चैनल को सब्सक्राइब कर देना, साथ बेल आइकन होगा वो भी प्रेस कर देना। तो वीडियो पर रिएक्शन स्टार्ट करते हैं, 3, 2, 1 लेट्स वॉच आउट Auto Expo 18 attractive than a comeback, and then there's nothing more powerful and attractive than a sports car. 1, 2, 3, 4. So naturally, there's nothing bigger, powerful, and attractive than Tata Motors' comeback with their sports car, the groundbreaking and the award-winning. Ladies and gentlemen, yes, it's the one behind me, the Tata RaceMo. कह रहे थे कि ये फर्स्ट इंडियन कार है। When we first saw it unveiled at the Geneva Motor Show, and we're really glad that the RaceMo has made its way into India at Auto Expo 2018. बहुत ही प्यारी गाड़ी है। kilos, which is less than nano, but has 200 horses, which makes it the most powerful Tata. वैसे गाड़ियों के बारे में मुझे इतना नहीं नॉलेज, और इनका तो बिल्कुल नहीं। It's also designed in Italy, so you have. लेकिन अगर डिजाइन की बात करें ना, तो मुझे काफी पसंद आ रहा है यार। It was sitting quiet outside a posh Milan. वैसे मुझे गाड़ी का बस वो ऊपर वाला जो दरवाजे ऊपर से खोलते हैं ना, ये चीज मुझे काफी पसंद आती है। This car does 0-100 in under 6 seconds, so it's also the fastest Tata car ever built. But does that mean that it will get scared, curl up and die if it were to encounter Tata brand India breaker? Well, not really, because the ground clearance here is pretty much, or is as much as most hatchbacks out there. Double exhaust pipes here at the back, and now very quickly trying to get a glimpse on the inside. Minimalism seems to be the motto here. Instead of an instrument cluster, you see three screens locked together, powered by Microsoft. Now there is 3-point seat belt, 2 sport seats, nothing at the back. मतलब आपके अंदर भी फुल छिछके हैं और बाहर भी फुल छिछके हैं। जो सबसे मजे का है ना, वो डिजाइन है भाई। Into Forza Horizon game, which is a first for an Indian manufacturer. That's a great thing. So you can literally buy the Forza Horizon game and choose your RaceMo to drive around on international circuits. Tata Motors at the Indian Auto Expo 2018 have gone one step further, an electric future variant of the RaceMo, which is this one, the RaceMo EV. Uska dusra version bhi hai aur ye. Now this gets called EV as RaceMo positive negative or plus minus, I don't know what the right name is. I think it's really charging wala. No red accents but blue this time around. It gets about 150 kilowatts, which is 203 horses, electric motors. It also gets fast charging just like your smartphone. Okay, do version hai yaar, kafi achhi. That on a full charge this EV mujhe jaise ye color pasand hai, 300 kilometers blue wala, impressive for a car like this. Now the only problem is that we think, we have a sinking feeling that the RaceMo project would be put on a back burner, especially because Tata Motors at the Auto Expo here. Aise bhi ladkon ko na blue acha lagta hai. Cars, one is a hatch, the other one is an SUV. This would be put on a back burner. If you want this car to make into reality, then you know what to do, which is hit that thumbs up button, which will add likes to our video. And if that happens, we're gonna have a word with Tata Motors real soon. Thanks a lot for watching, guys. Glenn, okay. Varun, Sharan, and I are at your service. Goodbye. मेरे सब्सक्राइबर थे, उन्होंने काफ़ी डिमांड की थी कि इस वीडियो पर रिएक्शन दो।
तो मैंने देखा था वो क्या फर्स्ट इंडियन स्पोर्ट कार है जो इंडिया ने मैन्युफैक्चर की है। और यार कार देख के ना मेरे तो हैरानगी हुई यार, डिज़ाइन कमाल का था। मतलब आपको एक हाई लेवल की फिनिश नज़र आती थी और एक खूबसूरत कार बनाई है इंडिया ने। और इसके ना मार्केट में दो वर्जन थे, एक चार्जिंग वाली थी और एक फ्यूल वाली थी, और दोनों यार काफ़ी अच्छी कार्स थी। मुझे बेसिकली जो पसंद है ना, मुझे ब्लू वाला कलर ज़्यादा पसंद आया और रेड वाला ठीक है, लेकिन मेरी ना जो मेरा फेवरेट है ना वो ब्लू शेड्स में कोई भी कलर हो मुझे पसंद होता है, रेड में इतना नहीं। रेड वैसे लड़कियों वाला होता है, वैसे रेड इतना कलर नहीं था, वो मिड में ही था, लेकिन फिर भी यार ब्लू वाला मुझे अच्छा लगा। ये 2018 की वीडियो थी। अब इंडिया में और कोई इस तरह की स्पोर्ट्स कार बनी है या अभी स्टिल यही फर्स्ट कार है जो इंडिया बना रहा है, और इंडिया की अपना कोई कार का ब्रांड है कि नहीं, ये आपने मुझे कमेंट सेक्शन में बताना है। इंडिया की बात कीजिए ना, इंडिया काफ़ी जगहों में तरक्की करता जा रहा है। आप अगर इसकी वेपन की फील्ड देख लें, मूवीज़ की फील्ड में देख लें, आईटी की फील्ड में देख लें, आप इसकी स्पेस एजेंसी इसरो को देख लें, इसरो मिशन भाई लॉन्च किया जा रहा है और कामयाब कर लिया है। तो आपको आज की वीडियो कैसी लगी? अगर अच्छी लगी लाइक कमेंट शेयर, तो चैनल को सब्सक्राइब कर देना। या डिस्क्रिप्शन में मेरे इंस्टाग्राम का लिंक होगा, फेसबुक का है, स्नैपचैट का है, ट्विटर का है, तो वहाँ जाके मुझे फॉलो कर लो। यार इंस्टाग्राम में मेरी रिएक्शन फोटोग्राफी अपलोड होती है, वहाँ आप मुझे DM कर देना, और कोई ट्रेंडिंग वीडियो होगी वो भी सजेस्ट कर लेना, और आप मुझे वहाँ अपडेट भी कर सकते हो ताकि मैं जल्दी से जल्दी रिएक्शन बना के अपलोड करूँगा। अक्सर मुझे पता ही नहीं चलता कि ये इंडिया में ये चीज़ ट्रेंडिंग पे जा रही है, ये चीज़ नहीं, तो वहाँ आप मुझे बता भी सकते हो और मुझसे बात भी कर सकते हो। तो फॉलो कर लेना, तो मिलते हैं अगली वीडियो में। अल्लाह हाफिज़।